हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल योर हेल्प बडी। आज हम बिल्ड करने वाले हैं एक लो कॉस्ट गेमिंग पीसी विदाउट एनी ग्राफिक्स कार्ड। हमारे पास है Zebronics का H61 M2.0 मदरबोर्ड जो कि 1300 का है, i3 थर्ड जनरेशन प्रोसेसर जो कि 600 का है, एंड स्पोर्ट्स का 8 GB DDR3 रम जो कि लगभग 800 का है। कूलर मास्टर की हाइपर T20 CPU फैन जो कि ऑप्शनल है, जिसका प्राइस है 1800 का आशपश। कंसिस्टेंट का 128 GB SSD M2.0 जो 1100 का आशपश है। 400 रुपीस का जियोनिक्स का SMPS एंड एक पुराना ई बॉल का कैबिनेट जो मेरे पास पहले से ही था। पहले हम अपने मदरबोर्ड को सेटअप करेंगे, जिसका CPU सॉकेट टाइप है Galil 55 एंड हमारे पास जो i3 का प्रोसेसर है उसका भी सॉकेट टाइप सेम ही है। मदरबोर्ड एंड CPU का एरो मैच करते हुए हमने इसे जेंटली प्लेस कर दिए सॉकेट का ऊपर। अब जो एंड्स स्पोर्ट्स का 8 GB RAM है वो मदरबोर्ड का फर्स्ट स्लॉट में इंस्टॉल कर लेते हैं। अब बरी आते हैं SSD का, जो कि मदरबोर्ड का M2.0 स्लॉट में है, इंस्टॉल करना पड़ेगा। ये दिखने में बिल्कुल रम के जैसे है एंड स्लीक भी है, सो ये लगवाने के वक्त बहुत ही सावधानी परखना पड़ेगा।
एसएमपीएस का बहुत सारे सॉकेट पोर्ट है, घरने का नहीं, ये पोर्ट पावर का है जो सीपीयू को पावर देता है। ये बड़ा वाला सॉकेट पूरा मदरबोर्ड को पावर देता है। जैसे कि हमारा M2.0 SSD डायरेक्टली मदरबोर्ड में इंस्टॉल है, सो और किसी सॉकेट का जरूरत ही नहीं है यहां पे। आप बरी आते हैं सीपीयू कूलर की, जो कि ऑप्शनल है। अगर आपके यूसेज हैवी है तो ही ये वाला सीपीयू कूलर लगवाना आपके लिए जायज होगा। ये इंस्टॉल करने के लिए अलग से सॉकेट का जरूरत होता है, जो कि कूलर के साथ ही बॉक्स में आते हैं। अब ये इंस्टॉलेशन प्रोसेस ध्यान से देखना। ये थर्मल पेस्ट लगाना बहुत ही जरूरत है हीट को डिस्पेंस करने के लिए।
एसएमपीएस को स्क्रू करने के बाद अब ये मदरबोर्ड को कैबिनेट के अंदर सेट करूंगा। अब होगा कैबिनेट का फ्रंट पैनल का कनेक्शन।
मॉनिटर अलग से लगवा के चेक करेंगे पीसी सेटअप ठीक से हुआ कि नहीं। iOS मेन्यू ओपन हो गया है, इसका मतलब पीसी बिल्ड में सब कुछ ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे इसका परफॉर्मेंस कैसा है, सर्विस कैसा है, कौन सा गेम हम इस पीसी में खेल पाएंगे। ओके, बाय। आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो का अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब जरूर कर लेना। जय हिंद, जय भारत।